तो हेलो गाइस, क्या हाल चाल है आपके। उम्मीद है सब अच्छे होंगे। मेरे चैनल में आपका बहुत सारा वेलकम है। दोस्तों, किसी के खांसी है पुरानी से पुरानी, बलगम उखड़ता है उसका, बार बार बलगम आता है और वो खांसी से परेशान है। हर एक कोई डॉक्टर इतनी इतनी सारी दवाई दे देता है उसको, लेकिन उसको बिल्कुल भी आराम नहीं मिल रहा है। जब भी खांसता है जब भी मलगम आता है, जब भी खांसता है जब भी मलगम आता है। तो आप परेशान ना होए, इसके लिए मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक ज़बरदस्त बेहतरीन नुस्खा, जो आपके मलगम को और आपकी खांसी को कर देगा एकदम गायब। आप कुछ दिन इस्तेमाल करेंगे तो आपका मलगम भी गायब हो जाएगा और आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। देखो, कहते हैं कि दवा न लगे लाख की तो लगे तो खाक की। ये हकीकत बात है, ना लगे तो लाख की ना लगे, लग जाए तो खाक के लग जाए। ये बिल्कुल हकीकत बात है। क्योंकि ये जो मैं नुस्खा बताऊंगा, इसको ज़रा आप इस्तेमाल करना और ज़रूर इस्तेमाल करना। मैं लिख के देता हूँ, गारंटी के साथ कहता हूँ, आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और आपको पहले से ज़्यादा बहुत अच्छा फील होगा। तो मेरे भाई, आप परेशान ना हो, इसलिए मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ ये नुस्खा। तो आपको करना क्या है, एक चम्मच लेनी है, उसमें थोड़ा सा चम्मच लेकर उसको थोड़ा सा गर्म कर लें। उसको गैस पे, चूल्हे पे, काय पे भी गर्म कर लें। उसको गर्म करना है, उसमें थोड़ा सा शहद डालना है और थोड़ा सा काला नमक डालना है और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाल लें, काली मिर्च पाउडर। और इसको आप रोज सुबह को खाली पेट और रात को सोने से पहले आपको ये चाट चाट के खाना है। और आप देखेंगे आपको सांस लेने में भी बहुत अच्छा फील होगा और आपकी खांसी पहले से बहुत कम हो चुकी होगी। आप इसका इस्तेमाल कुछ दिन करेंगे लगातार तो आपकी खांसी हमेशा हमेशा के लिए बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और दोस्तों, ऐसी जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। और आपको कोई भी बीमारी, कैसी भी बीमारी है, आप मुझसे डायरेक्ट कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपको उस बीमारी का इलाज तुरंत कमेंट के अनुसार बताऊंगा। तो दोस्तों, आप घबराएं ना, आपके लिए मैं लेकर आता रहूँगा ऐसे बेहतरीन बेहतरीन नुस्खे, जो आपकी सेहत को रखेंगे ठीक और आप रहेंगे अच्छा। तो